तो अभी चल रहा है गर्मियों का सीज़न और बजीज एक ऐसा पेट है, ऐसा बर्ड है जिसको साफ सुथरा रहना बहुत पसंद है। तो इसको कैसे नहलाए, हाउ टू गिव बाथ टू आवर बजीज, इस वीडियो में हम वो देखने वाले हैं। दो तरीका आपको बताऊंगा। सबसे पहला तरीका ये होगा कि आप एक कटोरे में, जो हल्का सा फैला हुआ कटोरा हो जिसमें बजीज पूरी तरह से जा सके, वो आपके पास जिस भी साइज का हो, उसमें आप पानी भर के अंदर रख दो। बजीज एक ऐसा पेट है, ऐसा बर्ड है जिसको नहाना बहुत ही पसंद है। या आप देखो किस तरीके से वो नहा रहा है। वो आराम से इजली बार बार उसमें आएगा, अपना विंग्स को भिगाएगा, अपने फेदर्स को भिगाएगा और खुशी से नहा लेगा वो। बट इसमें एक चीज़ है कि सब बजीज ये चीज़ नहीं करता है। ये जो येलो वाला आप देख रहे हो, ये है मेरा फीमेल बजीज और ग्रीन वाला है मेल। मेरे पास लगभग लगभग 12 बजीज थे, बट मैं कुछ रीज़न की वजह से बाहर गया था तो मैंने अभी किसी को दे दिया भाई। बट देखो, ये एक बहुत अच्छा तरीका है बजीज को नहलाने का, जिससे ये डरते भी नहीं और बहुत खुशी से नहा भी लेते हैं। कितने खुश दिख रहे हैं हमारे बजीज, देखो यार कितने खुश दिख रहे हैं। और उसके बाद अगर हम दूसरे तरीके की बात करें तो एक और तरीका है इनको नहलाने का। उसके बाद अगर हम दूसरे तरीके की बात करें इनको नहलाने का, तो वो है ये स्प्रे वाला। ये स्प्रे आपने देखा ही होगा, अगर आप बाल कटाने गए होगे तो वहाँ पे इसी से वो पानी छिड़कता है और हमें बहुत मज़ा आता है भाई। तो वैसे ही आप कर सकते हो बजीज के साथ। आँख में ना जाए इसका थोड़ा सा ख्याल रखते हो आप, बिल्कुल ही पतला करके कि बिल्कुल ही स्प्रे टाइप में जाए, ऐसे आप पानी छिड़क सकते हो उनके ऊपर। बिकॉज बहुत बजीज ऐसे होते हैं जो डायरेक्टली नहीं नहाते खुद से, तो उनको आपको ऐसे करके हल्का सा पानी देना होता है। बिकॉज गर्मियों का सीज़न है, अगर आप नहीं नहलाओगे, पानी नहीं दोगे उनके फेदर्स पे, तो क्या पता उनका तबीयत ख़राब हो सकता है, उनका बीपी लो। तो ये है दो तरीका। अगर आपको अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव वीडियो लगा हो, तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दो यार।